हेलो गाइस, मैंने आज क्रियो का मैकेनिकल कीबोर्ड मंगाया है जिसकी प्राइसिंग है 10,000 रुपये पर ये मेरे को मिला है 4,000 रुपये में। चलिए देखते हैं इसे अनबॉक्सिंग करके। इसमें हमें ये स्टिकर्स भी मिले हैं और ये सबसे गाइडेंस है इसका, मैनुअल गाइडेंस। इसको हम अभी साइड कर देते हैं और देखते हैं पहले साइड में क्या है। इसमें हमें एक केबल मिला है जो टाइप सी है और ये कुछ नॉब मिले हैं और ये रिमूवल। कीबोर्ड तो कुछ कीबोर्ड की फीलिंग बहुत बढ़िया है। पहली बात तो ये आप देख सकते हैं और हैवी भी है। ऑन करने के बाद इसका RGB कुछ ऐसा दिखेगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ब्लूटूथ भी है, वाईफाई और USB से कनेक्ट कर सकते हैं इसे हम।